दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल फिट लाइफ कॉर्नर में। आज हम लोग बात करेंगे झंडू कफ सिरप की, जो कि पूरी तरह से आयुर्वेदिक है और हर्बल भी है। इस सिरप में किसी भी तरह के कृत्रिम या स्वाद का उपयोग नहीं किया गया है। यह सिरप प्राकृतिक उत्पादों और आयुर्वेदिक लाभों की अच्छाई से भरा हुआ है। आइए इसकी पैकिंग की बात करते हैं। तो इसमें 100 ml की पैकिंग है और इसकी कीमत की बात करें तो 110 रुपये इसकी कीमत है। इसे झंडू कंपनी इसे बनाती है और इसमें देखिए, आप देख सकते हैं इसमें 16 आयुर्वेदिक तत्व है। इसमें तुलसी, हरिद्रा, सौंठी, बनभासा, लवंग, मधु, इन सब के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे विस्तार रूप में कि क्या क्या काम आता है। और खांसी का यह सिरप है। यह सिरप में आप प्राकृतिक तत्व के रूप में हरिद्रा है यानी हल्दी, तुलसी, सौंठी यानी अदरक, लौंग यानी लौंग और मधु का मिश्रण है। आइए जानते हैं कि ये सब जो दिए गए हैं, कुछ इससे महत्वपूर्ण 6 दवाइयाँ हैं जो कि कितना कारगर सिद्ध होती है। इसके बारे में हम लोग जानते हैं कि यह आयुर्वेदिक होती है, कितना कार्य करती है। इसमें हरिद्रा यानी हल्दी है, जो कि इम्यूनिटी कर्क्यूमिन नामक यौगिक होता है, जिसमें मजबूत एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। ये गुण श्वसन मार्ग के सूजन को कम करने में मदद करती है और खांसी में राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। हल्दी में संक्रमण से लड़ने के गुण भी पाए जाते हैं। इसमें तुलसी है। तुलसी में मौजूद आवश्यक तेल यूजिनल और कैम्फिन और सिनोल शामिल होता है जो कि एंटीवायरल, जीवाणुरोधी और कफ निष्कारक गुण होते हैं। ये गुण तुलसी और कफ को खांसी, सर्दी और ब्रोंकाइटिस के लिए एक प्रभावी उपचार बनाते हैं। सौंठी है यानी अदरक। अदरक खांसी में गले को शांत कर सूजन को कम करने में मदद कर सकता है। अदरक में जिंजरोल और सोगोल नामक यौगिक होता है, जिससे एंटी इन्फ्लामेटरी और एनाल्जेसिक गुण होते हैं। ये गुण श्वसन तंत्र में सूजन को कम करने में मदद कर सकते हैं। अदरक में रोगाणुरोधी गुण होते हैं, जिनका अर्थ है कि यह उन संक्रमणों में से लड़ने में मदद कर सकता है जो कि खांसी का कारण बनते हैं। लवंग यानी लौंग। लौंग में यूजेनॉल और फ्लोवोनिड्स जैसे यौगिक है, जिससे एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं। लौंग में एक्सपेक्टोरेंट गुण भी होते हैं, जिसका अर्थ है कि यह श्वसन पथ में बलगम और कफ को ढीला करने में मदद कर सकता है। बनफसा है। बनफसा के पौधे में श्लेष्मा और गले और फेफड़ों में सुखदायक प्रभाव पड़ता है, जिससे खांसी के कारण होने वाले जलन और सूजन को कम करने में मदद मिलती है। इस पौधे में सेपोनिन भी होता है, जो कि प्राकृतिक एक्सपेक्टोरेंट के रूप में कार्य करता है। यह कफ और बलगम को ढीला करने में मदद करता है। मधु एक एंटी वायरल, जीवाणुरोधी और विरोधी गुण होता है, जिससे सर्दी, फ्लू और एलर्जी के कारण होने वाली खांसी के इलाज में बहुत अच्छा काम करती है। कुल मिलाकर यह सिरप पूरी तरह सुरक्षित है और इसे लेने से बहुत ही जल्द राहत मिलता है और किसी तरह कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो इसे आप ले सकते हैं और खांसी में तुरंत राहत आपको मिलती है। उम्मीद करता हूँ हमारी यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद।